अगर सपने में बिल्ली दिखे तो ये किस चीज की निशानी है, चलिए जानते हैं। अगर कभी सपने में बिल्ली दिखे तो ये इशारा हो सकता है कि आपके आसपास कोई ऐसा शख्स है जो बाहर से तो मासूम लगता है लेकिन अंदर ही अंदर आपके राज जानने की कोशिश कर रहा है। अगर सपने में बिल्ली आपसे प्यार करे तो ये किसी दोस्त या रिश्ते में वफादारी और मोहब्बत की निशानी है। अगर बिल्ली सपने में आपको काटे या नोचे तो ये किसी दुश्मन या किसी करीबी शख्स की बदगुमानी की तरफ इशारा करता है। अगर आप सपने में बिल्ली को खाना खिला रहे हैं तो ये भलाई, रिज़्क में बरकत और किसी नेक काम की तरफ इशारा है। काली बिल्ली को सपने में देखना अक्सर नेगेटिव एनर्जी, जादू या किसी छिपी हुई आजमाइश की निशानी मानी जाती है। सफेद बिल्ली को देखना पाकीज़गी, सुकून और खुशखबरी की निशानी है। क्या आपने कभी सपने में बिल्ली को देखा है? मुझे कमेंट में जरूर